आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके जियो फोन नेक्स्ट से यहाँ पर आपको आवाज़ नहीं आ रही है, यानी कि यहाँ पर अगर आप कॉल कर रहे हैं किसी को तो आपको यहाँ पर आवाज़ नहीं आती है, या फिर अगर आप अपने फ़ोन में कुछ प्ले कर रहे हैं तो भी आपकी ऑडियो वर्क नहीं कर रही है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं। यानी कि साउंड से रिलेटेड अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे ठीक करें, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना होगा। सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे की तरफ मिलेगा साउंड का ऑप्शन, तो साउंड पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको चेक करना है अगर आपकी वॉल्यूम यहाँ से कम हो चुकी है कुछ इस टाइप से, तो सारे वॉल्यूम को इस टाइप से आप आगे करके फुल कर लीजिए। इस टाइप से वॉल्यूम फुल करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे डू नॉट डिस्टर्ब। अगर आपका ये ऑन रहता है तो ऑफ कर दीजिए कुछ इस टाइप से। उसके बाद बैक आइए, एक ऑप्शन आपको मिलेगा यहाँ पर शॉर्टकट टू प्रिवेंट रिंगिंग, यहाँ पर आपको इसे बंद करना होगा कुछ इस टाइप से। और उसके बाद बैक आइए, आपको मिलेगा फ़ोन रिंगटोन, इस पर क्लिक करके अगर आपका नन सेलेक्ट है तो कोई रिंगटोन को सेलेक्ट करके ओके करिए। सेम आपको नीचे एडवांस पर क्लिक करके डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड पर क्लिक करना है, और अगर आपका नन सेलेक्ट है तो कोई रिंगटोन सेलेक्ट करके ओके करिए। सेम आपको अलार्म पर क्लिक करके नन सेलेक्ट है तो कोई रिंगटोन सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए। यहाँ पर आपको ये सब चेक करने के बाद चेक करना है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है, आपको फिर भी प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। पावर बटन पर प्रेस करके रखिए और रीस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, आप रीस्टार्ट कर लीजिए। अगर यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो यहाँ पर 100% चांसेस है कि आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम है, तो वो यहाँ पर आपको रिपेयर करानी पड़ेगी अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर या फिर मोबाइल शॉप पर। तो यहाँ पर उसके बाद आप चेक कर सकते हैं, अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर ईयरफोन का आइकन दिखा रहा है तो आपको ईयरफोन को लगाकर 2-3 बार यहाँ पर निकालना है, लगाना है, और उसके बाद आप देख सकते हैं आपका आइकन रिमूव हो जाएगा। और अगर आपको उसके बाद भी प्रॉब्लम आ रही है, साउंड से रिलेटेड आवाज़ आपके फ़ोन में नहीं आती है, तो अपने फ़ोन को आपको जियो के सर्विस सेंटर पर रिपेयर कराना होगा या फिर किसी मोबाइल शॉप से आप करा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।